Good morning and welcome to this beautiful bright sunny morning, winter morning in Kolkata. So, आज हम लोग algebra start करने वाले हैं, specifically for the 9th standard algebra. So, we'll make this video in two parts. The first part is the polynomials and introduction of the polynomials. Polynomials कितने तरीके के होते हैं, what are the various terminologies and classifications. Second part is working with the polynomials, where we will talk about the value of a polynomial, zeros of the polynomial, and we will talk about remainder theorem and factor theorem. In the 9th standard CBSE, these are the only things that are there in the algebra or algebra ka polynomial chapter mein. Then we also have next chapter, which is factorization, and the third chapter is simultaneous equations or equations with two variables. So total three chapters are there in algebra in class 9 of CBSE. So we are starting with the first chapter, which is the polynomials. Theek hai? So let us start. So let us first understand ki before we get into the definition of polynomials, let us understand a few of the terminologies or concepts rather. Theek hai? So yahan pe main fir se polynomials likh deta hun. So let us understand what is called a constant term. Koi bhi term which has a fixed value over a equation or whenever we are working with that entire thing. So that is a constant term. They are mainly like 9, say pi or root 2, kuch bhi ho sakta hai. But these are like the fixed values. They are denoted as fixed values which are not changing over a period of application or working. Okay, so that is called a constant term, a number which is a fixed numerical value. Second ho gaya aapka, isko basically hum log bolenge fixed numerical value. Second ho gaya variable. What is a variable? A variable is something which is denoted by alphabet or something, but which keeps on changing as the application proceeds or under certain constant conditions it can change. So this is basically a variable, I would say, is a symbol which may be assigned different values under different conditions, basically different numerical values. Okay, so a symbol which can have different numerical values. Ek chota sa example deta hun. For example, the circumference of a circle is 2 pi r. Here 2 pi is the constant part and r is the variable part. Matlab kya? If r changes, the circumference changes. Theek hai? So if r is the radius, so agar ek circle hai jiska ek radius hai and this is the circle circumference, matlab the length of the circle, the outside thing of the circle. So agar aap isko, agar ye radius badlega, ye hai maan lo, और ये एक दूसरा आर है आर टू, दिस इज आर वन, सो दिस इज सी वन एंड दिस इज सी टू, विच मीन्स सी वन इज इक्वल्स टू टू पाई आर वन एंड सी टू इक्वल्स टू टू पाई आर टू. सो अगर आपका रेडियस बदल गया तो आपका सर्कमफेरेंस भी बदल गया, लेकिन आप देखो टू पाई सेम रहा बोथ द केसेस में. सो टू पाई इज द कॉन्स्टेंट टर्म, R is the variable term. अगर R को vary करते हैं तो हमारा final result change हो जाता है. So this is how the constants and the variables are worked out. Now we will go to something which is called an algebraic expression. ये भी जानना जरूरी है. Okay. So what is an algebraic expression? Is a combination of constant and variables connected
by sum or all the operations of plus minus multiplication and division. Okay, so it's a combination of constants and variables which are, you know, connected or connected by sum or all applications or all forms of plus minus multiplication and division. Okay, so इस algebraic expression में एक चीज आप याद रखना कि ये दोनों थोड़ा अलग है और ये दोनों थोड़ा अलग है. ये जो जो चीजों को ये सेपरेट करते हैं प्लस एंड माइनस, दे आर कॉल्ड एल्जेब्रिक टर्म्स. सो फॉर एग्जांपल एल्जेब्रिक टर्म्स, ठीक है. सो एल्जेब्रिक टर्म्स हम क्या बोलेंगे, द पार्ट्स ऑफ द एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन सेपरेटेड बाय प्लस और माइनस. द पार्ट्स ऑफ द एल्जेब्रिक expression separated by plus plus or minus. ये बहुत important है, not multiplication division. For example, मैं एक expression लेता हूँ 5x square plus 2x minus 9. So इसमें देखो 5 is the constant, x is a variable, और उसका भी square हम use कर रहे हैं. So this individual is a term of this algebraic expression. ये पूरा algebraic expression है. This whole thing is an algebraic expression, okay? And please understand these are the terms. So this is a constant term. This is a constant plus variable. Constant and multiplied by variable. This is constant multiplied by variable. So this is where individual things are there. See, it is very important for every student to understand these individual term, individual definitions and terms, so that later on जब आप इसको apply करोगे, इन सब को लेके कहीं पे कोई confusion ना हो. Specifically lingo में, the terminologies में, कौन सा teacher कैसे बोलता है, कहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कौन सा सवाल में, तो आपके लिए ये समझना बहुत clear है. Okay, next, अब हम लोग आएंगे पॉलिनोमियल के डेफिनेशन में. सो वी शुड डिफाइन पॉलिनोमियल नाउ. ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिए. बाय चांस अगर कहीं पे बोलता है लिखने के लिए, कुछ भी करने के लिए, तो अगर आप हो सकता है किसी को बाद में पढ़ाते भी हो, तो ये दीज आर द थिंग्स विच विल बी वेरी इंपॉर्टेंट. सो ये ऐसा है, एन एक्सप्रेशन in the form of a0 plus a1x plus a2x square plus a3x cube plus dot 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 plus an minus 1 x to the power n minus 1 plus an x to the power n, where a n not equal to 0, a 0, a 1 dot dot dot, a n belong to real numbers and n is a, which is the exponent of, जो ऊपर में है, square 3 4 is a whole number. It's a whole number, or you can say a whole number ko hum log kya bolte hain, non negative integer. Theek hai, to an expression of this form where the coefficient of the highest term x to the power n cannot be 0. Baki log 0 ho sakte hain, but the highest term is not 0.
ए जीरो से ये जितने भी आपका एक्स के साथ लगे हुए चीज है, दे आर ऑल बिलोंग टू रियल नंबर्स। कोई भी रियल नंबर हो सकता है, मतलब दे कैन बी नेचुरल नंबर, होल नंबर, नेगेटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर्स, इट कैन बी फ्रैक्शंस, रैशनल नंबर्स एज वेल एज इरैशनल नंबर्स, कोई भी हो सकता है। एंड जो ऊपर का इंडिसेस है, जो छोटे छोटे मतलब एक्स टू पावर वन, एक्स टू टू, ये जो टू दी पावर वाले जो कॉम्पोनेंट्स है, ये लेकिन सिर्फ जीरो या पॉजिटिव इंटीजर्स ही हैं, मतलब प्रॉपर नंबर्स हैं, काउंटिंग नंबर्स हैं, ठीक है। सो दैट इज दिस दिस एंटायर थिंग इज कॉल्ड अ पॉलिनोमियल इन वेरिएबल, क्या है, एक्स। इट्स कॉल्ड अ पॉलिनोमियल इन एक्स ऑफ डिग्री एन। ठीक है, ये समझिए, क्योंकि दिस इज कॉल्ड अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एक्स, पॉलिनोमियल इन एक्स ऑफ डिग्री एन, इसीलिए जो एक्स टू द पावर एन है उसका कोएफिशिएंट जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर एक्स टू द पावर एन का जो ये वाला जो है, एक्स टू द पावर एन का कोएफिशिएंट अगर जीरो हो जाता है तो फिर ये तो वैल्यू रहेगा ही नहीं, तो ऑटोमेटिकली इट बिकम्स अ डिग्री ऑफ एक्स टू द पावर एन माइनस वन, वो हाइस्ट एक्सपोनेंट वाला जिसका कोएफिशिएंट जीरो नहीं है ये उसके डिग्री में चला जाएगा, लेकिन हमको तो डिफाइन करना है कि एक्स टू द पावर एन। सो अगर जो भी आपका हाइस्ट डिग्री वाला आपका एक्सप्रेशन में दिखेगा, जब भी कोई एक्सप्रेशन दिया जाएगा उसमें जो हाइस्ट वाला डिग्री आपको दिखेगा, आप उस वो है आपका एक्सप्रेशन का डिग्री, ठीक है। एंड वेरिएबल अगर सिर्फ एक्स यूज हो रहा है तो इट्स अ पॉलिनोमियल इन एक्स ऑफ डिग्री एन, जो आपका हाइस्ट दिया हुआ है, ठीक है। तो ये है आपका बेसिक डेफिनेशन, मैंने मोर और लेस बता दिया है। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं, एक दो, जस्ट फॉर यू टू हैव एन अंडरस्टैंडिंग। फॉर एग्जाम्पल एफ एक्स, एफ एक्स इज, इसको ऐसे लिखा जाता है, फंक्शन ऑफ एक्स। तो पॉलिनोमियल्स वगैरह को ऐसे इस तरीके से, एफ बेसिकली डिनोट्स फंक्शन, बट हम लोग अभी फंक्शन में नहीं जाएंगे, वो बहुत बाद का चैप्टर आएगा, बट अभी के लिए वी कैन, यू कैन कॉल इट समथिंग लाइक अ पॉलिनोमियल विच इज रिप्रेजेंटेड बाई एफ एक्स और जी एक्स। एक्स क्यों? बिकॉज दिस इज द वेरिएबल ऑफ एक्स। तो जो भी आपका ये है, ये पूरा चीज एक्स के वेरिएबल को, एक्स को वेरिएबल के तरह यूज किया जा रहा है, डिफाइन किया जाता है, ठीक है। सो इसको हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल एक्स टू द पावर 4 माइनस 3 एक्स क्यूब प्लस 2 एक्स स्क्वायर माइनस 5 एक्स प्लस 9, ये मान लो एक पॉलिनोमियल है। तो इसमें इसका आप बताओ कितने टर्म्स है, 1 2 3 4 5, सेपरेटेड बाई प्लस एंड माइनस, कोफिशियंट्स आर लाइक 3 -3 2 -5, दीज आर द वेरियस कोफिशियंट्स, 9 इज द कॉन्स्टेंट टर्म, और हाइस्ट डिग्री क्या हो गया, 4। सो दिस इज अ पॉलिनोमियल इन एक्स ऑफ डिग्री 4, ठीक है। सो ये आपको एक आइडिया आ गया। एक और लेते हैं, मान लो पी एक्स दिस इज इक्वल्स टू से फॉर एग्जाम्पल जेड टू द पावर 9 -4। तो इसमें टर्मिनोलॉजीज कितने हैं, सिर्फ दो, बट हाईएस्ट डिग्री क्या है, 9, और जितने भी नीचे के जेड है, सॉरी पी एक्स है ना, ये पी एक्स नहीं होगा फिर, दिस इज पी जेड, ठीक है। तो इसमें जो कोफिशियंट्स ऑफ जेड टू द पावर 8 7 6 5 4 3 2 एंड 1 है, वो सारे जीरो है। यू आर क्लियर अबाउट दैट? सो ये भी आपका पॉलिनोमियल है इन जेड है ऑफ डिग्री 9 है। सो आई थिंक दिस पार्ट इज क्लियर विद ऑल ऑफ यू। अब एक और चीज जानना जरूरी है, स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ अ पॉलिनोमियल, ये बहुत सिंपल है। अगर कोई भी पॉलिनोमियल है जो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर ऑफ द डिग्री में अगर डिफाइन किया जाए तो वो स्टैंडर्ड फॉर्म में आता है। सो अगर मान लो आपका एक पी एक्स है, एक्स टू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स टू द पावर 4 माइनस एक्स क्यूब प्लस
5x टू द पावर 5 प्लस 2x माइनस 9, ये मान लो आपका एक पॉलिनोमियल कहीं पे लिखा हुआ है, तो दिस इज नॉट नॉट इन इट्स स्टैंडर्ड फॉर्म। अगर आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखोगे तो ये क्या होगा बताइए, हाईएस्ट डिग्री है 5, सो 5x टू द पावर 5 प्लस एक्स टू द पावर 4 माइनस एक्स क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 2x माइनस 9, ये हो गया देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर ऑफ द डिग्री, या उल्टा भी लिख सकते हैं, माइनस 9 प्लस 2x प्लस एक्स स्क्वायर माइनस एक्स क्यूब प्लस एक्स टू द पावर 4 प्लस 5x टू द पावर 5, बोथ आर कॉल्ड टू बी इन द स्टैंडर्ड फॉर्म। सो इट इज, अगर आप इसकी किसी भी पॉलिनोमियल इन एक्स को एक्सप्रेस करते हैं इन ईदर द असेंडिंग पावर ऑफ द डिग्री, असेंडिंग पावर ऑफ एक्स और इन द डिसेंडिंग पावर ऑफ एक्स, देन इट इज कॉल्ड टू बी इन द स्टैंडर्ड फॉर्म। अच्छा, अब दो एग्जाम्पल हमारे लिए देखना बहुत जरूरी है। मान लो एक पॉलिनोमियल बताया है, एफ एक्स इक्वल्स टू एक्स प्लस 1/x, और एक पॉलिनोमियल बताया है जी एक्स इक्वल्स टू क्यूब रूट ऑफ एक्स माइनस 6। सो क्या ये पॉलिनोमियल्स हैं? आर दीज आर द टू एक्सप्रेशन, दीज आर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, आर दीज एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल्स? सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है समझने के लिए, मैंने आपको बताया था। सो दिस अगर आप देखोगे ये क्या है, एक्स प्लस एक्स टू द पावर माइनस 1, और ये क्या है, एक्स टू द पावर 1/3 लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स के मुताबिक माइनस 6। सो दोनों ही सिंगल वेरिएबल पे है, दोनों में ही एल्जेब्रिक टर्म्स है, लेकिन अगर आप इनके एक्सपोनेंट्स देखोगे ये नेगेटिव है और ये फ्रैक्शन है। मैंने आपको बोला था कि कोई भी पॉलिनोमियल में जो ऊपर का जो टर्म है, एक्सपोनेंट वाला जो टर्म है, इट हैज टू बी अ होल नंबर, मतलब नॉन नेगेटिव इंटीजर। ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, इंटीजर है पर नेगेटिव है, और ये इंटीजर ही नहीं है, ये तो फ्रैक्शन है, सो इट्स अ रैशनल नंबर। सो देयरफॉर दीज टू आर नॉट पॉलिनोमियल्स, ओके, सो बोथ ऑफ देम आर नॉट पॉलिनोमियल्स। ये आपका मोर ऑर लेस क्लियर है। अच्छा, अब हम लोग थोड़ा सा पॉलिनोमियल को क्लासिफाई कर लेते हैं, इसमें इस वीडियो में इस पार्ट में और ज्यादा नहीं है पॉलिनोमियल समझने के लिए। सो क्लासिफिकेशन, हम लोग कोई भी पॉलिनोमियल को दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं, एक हो गया उसका डिग्री के बेसिस पे कि उसका हाईएस्ट डिग्री क्या है, मतलब व्हाट इज द हाईएस्ट एक्सपोनेंट ऑफ एक्स, उसका डिग्री क्या है। सेकेंड हम लोग क्लासिफाई करते हैं कि उसमें कितने टर्म्स हैं उसके बेसिस पे, ठीक है। सो अगर आप इसको डिग्री पे क्लासिफाई कर सकते हो और नंबर ऑफ टर्म्स पे क्लासिफाई कर सकते हो, ठीक है। सो अगर ये डिग्री अगर 1 हुआ तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लीनियर, इसका मतलब डिग्री 1। फॉर एग्जांपल 5x प्लस 2, 3x, 4x माइनस 1, ये सब लीनियर पॉलिनोमियल्स हैं, मतलब इसका हाईएस्ट डिग्री x है। इसको हम लोग डिनोट कैसे करेंगे, ए एक्स प्लस बी, एफ एक्स इक्वल्स टू ए एक्स प्लस बी सच दैट ए नॉट इक्वल टू 0, ए बी बिलोंग टू रियल नंबर, ये हो गया आपका डेफिनेशन। दूसरा हो गया क्वाड्रेटिक, डिग्री 2, लाइक 3x स्क्वायर माइनस रूट 2x प्लस 5, ये हो गया आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ठीक है। इसमें कैसे हम लोग डिफाइन करेंगे, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, ए बी सी मतलब कॉन्स्टेंट्स और x इज द वेरिएबल टर्म। ए बी सी हम लोग क्यों बोलते हैं, कोई भी टर्म को, मतलब उसमें ए को हम कुछ भी डाल सकते हैं, 5c, जैसे फॉर एग्जांपल अगर इसको इसको कंपेयर करेंगे, ए इज 3, बी इज रूट 2 एंड सी इज आपका 5, सो यहाँ पे भी हम लोग क्या बोलेंगे, सच दैट ए नॉट इक्वल टू 0, हाइस्ट जो टर्म है, हाइस्ट जो डिग्री है, मतलब 2, क्योंकि क्वाड्रेटिक है तो 2 होगा, उसका जो कोएफिशिएंट है वो 0 नहीं हो सकता है, ए बी एंड सी मस्ट बी रियल नंबर्स, ठीक है। सो दीज आर द थिंग्स, and obviously exponent of x has to be a whole number, ठीक है।
वैसे ही हमारे दो और है, एक है क्यूबिक और एक है बाइक्वाड्रेटिक। और क्वार्टिक, ठीक है, इसका डिग्री है 3, इसका डिग्री है 4। इसको हम एक लोग डिनोट कर सकते हैं से 3x³ - 2x² + 5x - 1 या 7y³ - 2। ऐसे टर्म्स पे एफ एक्स क्या होगा इसका, ax³ + bx² + cx + d such that a≠0, a b c and d, सॉरी d बिलोंग टू R, ठीक है। ये क्या होगा, fx = ax³ + bx³ + cx² + dx + e, इसमें क्या है, such that a≠0, a b c d e belong to R, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल z²(4−2z³)+5z²(3z+2), ये एक ऐसा बड़ा टर्म हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको एज पर द डिग्री करेंगे। ऑन द अदर हैंड नंबर ऑफ टर्म्स पे अगर बोला जाए तो आप कैसे करोगे, इसमें क्या है, मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, मोनोमियल मतलब एक टर्म है, मान लो fx = 9x² ये एक सिंगल टर्म है और कुछ आगे पीछे नहीं है, तो ये हो गया आपका ये बाइनोमियल टर्म, मतलब fx = 2x + 1 हो सकता है, 9x² - +1 हो सकता है, मतलब दो ही टर्म है। ट्राइनोमियल में 3 टर्म्स रहेगा, 9z³ + 2z + 3, ये हो गया एक ट्राइनोमियल, ठीक है। सो दिस इज हाउ वी बेसिकली डिफाइन द वेरियस थिंग्स। इसको छोड़ के दो और चीजें हैं जो जस्ट जानने के लिए है, एक हो गया कांस्टेंट पॉलिनोमियल। कांस्टेंट पॉलिनोमियल क्या है कि सिंपल कांस्टेंट है, मान लो fx = 6, इसका डिग्री क्या होगा, दिस इज बेसिकली 6 × x²। एक्स कोई भी चीज का डिग्री 0 होता है तो वो =1 होता है, सो इसीलिए डिग्री इसका हम 0 हो गया, ठीक है। और एक हो गया 0 पॉलिनोमियल। जीरो पॉलिनोमियल मतलब इट्स लाइक इसका वैल्यू ही 0 है, इट्स जस्ट देयर, मतलब क्या बोले उसको, पॉलिनोमियल कंटेनिंग ओनली वन टर्म नेमली 0 इज कॉल्ड अ 0 पॉलिनोमियल। इसका डिग्री अनडिफाइंड है क्योंकि किसी भी चीज का एक्स का अगर डिग्री 0 होगा तो वो 1 होगा, इसका कोएफिशिएंट ही 0 है, एंड इसका मतलब यू कांट डिफाइन द होल थिंग। सो इस चैप्टर में हम लोग थियोरेटिकली हमारे इतना ही सीखना है। अब हम लोग दो चार चीजें थोड़ा डिस्कशन करते हैं, तो आई थिंक दैट विल बी वेरी हेल्पफुल। आई थिंक मोर और लेस यू आर क्लियर ऑफ दिस होल थिंग। पॉलिनोमियल का कांस्टेंट टर्म होता है, वेरिएबल होता है, वेरिएबल जो वेरी करे, तो कांस्टेंट जो फिक्स रहे, तो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। जब ये कॉम्बिनेशन ऑफ कांस्टेंट एंड वेरिएबल्स को प्लस माइनस मल्टीप्लीकेशन डिविजन से जोड़ा जाए तो वो हो जाता है एक एक्सप्रेशन। एक एक यूनिट जो प्लस माइनस, ए कॉम्बिनेशन ऑफ दिस कांस्टेंट एंड वेरिएबल इन द एक्सप्रेशन जो प्लस माइनस से डिवाइड सेपरेटेड किया हुआ, उसको टर्म बोलते हैं, एक एक एल्जेब्रिक टर्म्स। अब जब यही एल्जेब्रिक टर्म्स को ऐसे सजाया जाता है कि a₀ + a₁x + a₂x² करके a₂ an x⁴n पे जाए, वह जो हाईएस्ट डिग्री है n, उसका कोएफिशिएंट 0 ना हो, जितने भी कोएफिशिएंट्स है वो रियल नंबर हो, और डिग्री जो है वो एक्सपोनेंट्स वो आपके होल नंबर्स हो, नॉन नेगेटिव इंटीजर्स बेसिकली, तो इसको हम लोग बोलते हैं पॉलिनोमियल इन एक्स ऑफ डिग्री एन, ठीक है। और जब ये असेंडिंग या डिसेंडिंग पावर ऑफ एक्स में होता है तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म बोलते हैं। अगर इसमें हाईएस्ट
हाईएस्ट डिग्री 1 हुआ तो लीनियर, 2 हुआ तो क्वाड्रेटिक, 3 हुआ तो क्यूबिक, 4 हुआ तो क्वार्टिक या बाई क्वाड्रेटिक होगा, सिंगल टर्म रहेगा तो मोनोमियल, 2 टाइम रहेगा तो बाइनोमियल, 3 रहेगा तो ट्राइनोमियल हो गया, और कांस्टेंट पॉलिनोमियल की उसका टर्म फिक्स्ड है क्योंकि उसका डिग्री 0 है और 0 पॉलिनोमियल का अनडिफाइंड है। ठीक है, मोर और लेस वी हैव रीच्ड हियर। अब हम सोच रहे थे कि आपके साथ कुछ डिस्कस किया जाए। बताओ तो इसमें से दो टर्म लिख रहा हूं, मैं तीन टर्म लिख रहा हूं, ठीक है। एक हो गया आपका मैं ना पहले इसको मिटा देता हूं बिकॉज नाउ हम लोग थोड़ा मैथमेटिक्स करेंगे दो चार। जैसे मैं आप लोगों को सबको बोलता रहता हूँ, आई एम फॉलोइंग द आर एस अग्रवाल एंड आई ऑल्सो कीप लुकिंग इन टू द एनसीईआरटी बुक्स। सो आप लोगों को एनसीईआरटी पूरा करना है एकदम, और पॉलिनो आर एस अग्रवाल को आप कर लीजिए। अगर आप ये दोनों ख़त्म कर लेंगे तो ट्रस्ट मी मैथमेटिक्स में बिल्कुल कोई चिंता नहीं है। बात ये नहीं है कि सिर्फ आपको नंबर पाना है, नंबर पाना इज़ वन थिंग, वो तो हो जाएगा, मतलब प्रैक्टिस कर लोगे हो जाएगा। बात है चीज़ों को फील करने का, बिकॉज मैं जब कॉलेज में गया तब मुझे फील होने लगा कि इट्स नॉट जस्ट यू नो द गेटिंग द नंबर्स जिसके लिए हम लोगों को ये सब्जेक्ट सीखना था। हर चीज़ में, जब मैं फिजिक्स कर रहा हूँ, जब मैं मैथमेटिक्स कर रहा हूँ, जब मैं मैकेनिक्स का काम कर रहा हूँ, जब मैं एक गियर का डिज़ाइन बना रहा हूँ या फिर एक गाड़ी का, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में एक ऑटोमोबाइल का जो मान लीजिए टॉर्क कितना होगा ये निकालने का कोशिश कर रहा हूँ, सो इट्स नॉट जस्ट फिजिक्स, इट्स मैथमेटिक्स ऑल्सो। और उसमें जो टर्म्स होते हैं वो ऐसे ही पॉलिनोमियल ऐसे एक्सप्रेशंस आते हैं बड़े बड़े, जब आप लिक्विड का फ्लो में काम करोगे कभी अगर करते हो, या एरोप्लेन का जो विंग होता है, एरोप्लेन का विंग का जो डिज़ाइन होता है, वो सब में आपको यही सब होता है, मतलब दीज आर द इंटीग्रल इक्वेशंस दैट यू डू, जो बाद में कैलकुलस आएगा। आई हैव डन अ कोर्स ऑन एरोडायनेमिक्स जिसमें जो प्लेन का जो विंग का डिज़ाइन होता है हम लोगों को सिखाया गया था कैसे करते हैं। इवन रोड, ये जो रोड बनता है उसमें जो रोड का जो कर्वेचर होता है, आप देखिएगा कोई लंबा रोड होगा अगर, तो वो कभी स्ट्रेट नहीं होता है, हाईवे हमेशा थोड़ा दूर जाने के बाद थोड़ा कर्व किया जाता है। वो इसलिए किया जाता है कि अगर एकदम स्ट्रेट और स्मूथ रोड होगा तो जो आदमी गाड़ी चला रहा है वो थोड़ी देर बाद सो जाएगा, मतलब उसको नींद आने लगेगा। तो देर इज ऑलवेज लिटिल कर्व्स विच आर बींग मेड सो दैट उसका कॉन्शियसनेस रहे और उसको नींद ना आए। तो दीज आर द वेरियस काइंड्स ऑफ थिंग्स जहाँ आपको इन सारे मैथमेटिक्स का यूज करना पड़ेगा। एंड ट्रस्ट मी द मैथमेटिक्स दैट यू लर्न इन 9 एंड 10 एंड 11 एंड 12 यही है, 99% यही है। सो इसी को आप करोगे और इसी का एप्लीकेशन से आपका जिंदगी चल जाएगा मोर और लेस। सो इसीलिए लेट अस डू सम अंडरस्टैंडिंग, ये इसका अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं बता रहा हूँ 3 √x + 2 √x + 5, ये एक मेरा एक पी एक्स है, एक क्यू एक्स बनाता हूं, √2x² - √3x + 6, और एक है जेड पी क्यू आर एक्स √10 + y² / 5 + 8। अब इन तीनों में से आपको बताना है कौन सा है पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल और पॉलिनोमियल इन एक्स। तो अगर आप देख के बताओगे पहला वाला में क्या है ये क्या है 3 × x^1/2 + 2 × x^-1/2 + 5। सो एक तो है यहाँ नेगेटिव भी आ रहा है, दूसरा फ्रैक्शन है, नहीं हो सकता। ये 2 है, 1 है, कॉन्स्टेंट टर्म है, ये हो सकता है।
और इसका इसमें एक्स भी है वाई भी है एज अ वेरिएबल. सो इट्स नॉट अ पॉलिनोमियल, इज डेफिनेटली अ पॉलिनोमियल बट नॉट इन अ सिंगल वेरिएबल. सो ये नहीं हो सकता, ठीक है, नहीं हो सकता. सो ये आपका एक कॉन्सेप्ट हुआ. दूसरा मैं आपको एक चीज बोलने वाला था. एक तरीके का सवाल हो सकता है कि आपको दे दे कि 2x-5 इंटू 2x² - 3x+1. इसका इसमें यू फाइंड द कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर. तो ऑब्वियसली आपको समझ में आ रहा है कि मल्टीप्लाई होने वाला है, तो एक्स स्क्वायर हमको कहाँ कहाँ से मिलेगा. देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जब आप आगे चल के अब एमसीक्यूज का जमाना है, तो यहाँ पे दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है. एक तो है कि सही आंसर निकालना और दूसरा है कितना जल्दी निकाल सकते हैं. सो सिर्फ चीज को जानना तो ऑब्वियसली जरूरी है ताकि आपका मैथमेटिक्स समझ में आए और उससे आपका प्यार बढ़े, बट इट इज ऑल्सो इक्वली इंपॉर्टेंट दैट यू आर एबल टू फाइंड द आंसर्स एज फास्ट एज पॉसिबल. तो थोड़ा दिमाग लगा के निकालना है. जैसे आपका एक्स स्क्वायर यहाँ पे है, इधर एक कांस्टेंट टर्म है, एक एक्स वाला टर्म है, तो जब इसके साथ कांस्टेंट वाला टर्म जाएगा तो वहां पे हमको एक्स स्क्वायर आएगा, तो वो कितना है, -5 × 2x² यानी -10x² है. और जब इसके साथ ये वाला टर्म आएगा, एक्स एक्स वाला टर्म आएगा, तो उसके साथ कितना आएगा बताओ, -6x² आएगा. दोनों में माइनस है. सो जब इसके साथ इसको करेंगे तो क्या आएगा, x³ हो जाएगा. फिर -6x² + 2x -10x² - 15x +15x एंड -5. तो ये हो गया. अब आपको कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर मांगा है, इसको बेसिकली दोनों माइनस है, आप ऐड करो, ऐड करके क्या हो गया, -16x². सो इसका कोएफिशिएंट हो गया -16. ठीक है, नंबर दो का हो गया -16, विच इज परफेक्ट. सो इस तरीके से आपको कुछ कुछ सवाल आ सकते हैं, बाकी क्लासिफिकेशन है. सो आई थिंक दिस वीडियो इज गुड इनफ माई फ्रेंड्स. तो इसके बाद वाला वीडियो में हम लोग एक बहुत, अभी तक तो आपने सिर्फ डेफिनेशन सीखा, इसके बाद वाले में द नेक्स्ट वन वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ टू वर्क एंड प्ले विद दिस पॉलिनोमियल्स. इन योर केस पॉलिनोमियल मोस्टली गोज अराउंड x⁴, उससे ऊपर नहीं जाते हैं. एंड इन फैक्टराइजेशन इवन मोर थिंग्स विल कम, जिसमें हम लोग वही जो पहले आपने सीखा होगा, a+b² a-b² ये सारे फार्मूलाज का एप्लीकेशन आता है. सो दैट विल बी ऑल्सो फन, बट डोंट वरी, बट प्लीज प्रैक्टिस. अगला वाला वीडियो पक्का से देखना, दैट विल बी द लास्ट पार्ट ऑफ पॉलिनोमियल्स फॉर 9th स्टैंडर्ड. And thereafter, you do this chapter. Okay? Thank you. Thank you very much. Let's go for the next one.